بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. محترم حضرات، بزرگو، نوجوان ساتھیو اور پردہ نشین خواتین اسلام، رب عبدالجلال میرا اور آپ کا تنہا خالق ہے، تنہا مالک ہے، تنہا رازق ہے، اور ہم سب کا تنہا معبود برحق بھی ہے. اسی کے ہاتھ میں دنیا اور آخرت کے نفع و نقصان کا سارا معاملہ ہے، وہی ہمارے خیر و شر کا مالک ہے. یہ دنیا اسی کی ہے اور اس دنیا میں اسی کی چلتی ہے، اور وہ اس دنیا میں جو بھی فیصلہ کرتا ہے وہ حکمتوں سے بھرپور ہوتا ہے. یہ اس کا کمال ہے کہ موت کے بعد زندگی عطا کرتا ہے، اور زندگی کے بعد موت اللہ تعالیٰ نے مقدر کر رکھی ہے. یہ اس کا کمال ہے کہ شر کے اندر سے خیر کے راستے اللہ تعالیٰ نکال کے دکھاتا ہے، اور یہ اسی کا اختیار، اسی کی قدرت ہے کہ خیر ہی خیر جب ہوتا ہے شر لا کر اللہ تبارک و تعالی لوگوں کو آزماتا ہے. ماہ رمضان کا تقریباً آدھا حصہ گزر گیا، قریب قریب ہم آدھے رمضان تک پہنچ رہے ہیں. اس وقت ہم اور آپ یہ صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف لاک ڈاؤن کی جو صورتحال تھی وہ صورتحال بھی برقرار ہے. کہیں کہیں تھوڑی بہت آسانیاں ہیں تو کہیں مشکلات جوں کی توں برقرار ہیں، لیکن بیماری کے اثرات اگر دیکھیں تو لاک ڈاؤن کے برخلاف بڑھتے ہی جاتے نظر آ رہے ہیں. بیماروں کی بڑھتی تعداد ملکی سطح پر، صوبائی سطح پر ہمارے اور آپ کے سامنے اس حقیقت کو یاد دلا رہی ہے کہ مصیبت ابھی ہمارے اور آپ کے سروں سے ٹلی نہیں ہے، مرض ابھی رخصت نہیں ہوا ہے، آزمائش کے یہ ایام دراز ہو رہے ہیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ہے. تو دوسری طرف انہی مشکلوں کے ایام میں، ماہ رمضان کی عظیم اور بابرکت ساعتوں میں سے ہم نے تقریباً 15 دن 14 دن گزار لیے. ہم اور آپ ذرا سوچ کر دیکھیں کہ ابھی تو لاک ڈاؤن کے احساس سے ہم نکلے نہ تھے کہ ماہ رمضان شروع ہو گیا تھا، اور ابھی ہم ماہ رمضان کی شروعات کی بات کر رہے تھے کہ ہم ماہ رمضان کے درمیان میں پہنچ گئے. ہم نے کیا کچھ عمل کیا، ہم نے کیا کچھ عمل کیا اس وقت تک؟ یہ ہم اور آپ اپنے آپ کے بارے میں بہتر جانتے ہیں، یہ ہمارا اور آپ کا رب جانتا ہے. میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے اسی حوالے سے کچھ باتیں آج رکھنا چاہتا ہوں، تاکہ ہم اور آپ اپنے بقیہ دنوں کے حوالے سے چوکنا ہو جائیں، اپنے بقیہ دنوں کے حوالے سے پھر سے تازہ دم ہو کر عمل کرنے میں جٹ جائیں، لگ جائیں. علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے بدایع الفوائد کے اندر ایک بات ذکر کی ہے، وہ کہتے ہیں العلم والعمل توأمان وأمهما علو الہمہ.
کہتے ہیں علم و عمل جڑواں بھائی ہیں، علم و عمل جڑواں بھائی ہیں، تو ان کی دوسری حقیقت یہ بھی ہے کہ اموہما ان کی ماں بلند ہمتی ہے، یا ان کا خلاصہ بلند ہمتی ہے. العلم والعمل توأمان، علم و عمل ایک دوسرے کا جڑواں ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ علم عمل کے لیے حاصل کرنا چاہیے اور عمل بغیر علم کے نہیں ہونا چاہیے. علم کا ثمرہ عمل ہے اور عمل کی اساس علم ہے، یہ دونوں ایک دوسرے سے مل کے مکمل ہوتے ہیں. ایک بھی دوسرے سے جدا ہوتا ہے تو شر و فساد جنم لیتا ہے. اسی لیے یہودیوں کا معاملہ یہ تھا کہ علم سے مالا مال تھے، عمل سے خالی تھے. عیسائیوں کا معاملہ یہ تھا کہ عمل ہی عمل کرتے تھے، لیکن جو عمل کرتے تھے وہ عمل صحیح علم پر نہیں ہوتا تھا. امت محمدیہ کو اللہ تعالیٰ نے مغضوب علیہم اور ضالین سے نکال کر صراط مستقیم پر چلایا، اور صراط مستقیم یہ ہے کہ علم و عمل دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. ماہ رمضان میں اللہ کے فضل و کرم سے ہم اور آپ نے عمل بھی کیا ہے، اور ماہ رمضان سے متعلق یا غیر متعلق، رمضان سے پہلے یا رمضان کے بعد بہت سارا علم بھی ہمیں حاصل ہوا ہے. صراط مستقیم یہ ہے کہ ہمارے علم و عمل کا یہ رشتہ ہمیشہ برقرار رہے. علم تو حاصل کیا لیکن عمل میں پیچھے رہ گئے، یا عمل تو کیا لیکن پتہ نہیں کہ جو عمل کیا ہے وہ صحیح علم پر ہے کہ نہیں، یہ ہماری اور آپ کی کمزوری ہوگی ایک بات. لیکن علامہ ابن قیم نے جو دوسری بات کہی ہے وہ بڑی ہی گہری، بڑی ہی اہم ہے، اور آج ہم اور آپ کو اس حقیقت کو سمجھ کر اپنی زندگی میں اسے اپنانے کی کوشش کرنی چاہیے. وہ کہتے ہیں وہ اموہما علو الہمہ، علم و عمل کی ماں کہ جس کے پیٹ سے یہ علم و عمل نکل کے آتے ہیں بلند ہمتی ہیں. یا دوسری تفسیر اس کی یوں بھی ہو سکتی ہے کہ علم و عمل کا خلاصہ اگر کوئی چیز ہے تو وہ بلند ہمتی ہے. کیا مطلب ہے اس جملے کا؟ اس جملے کا مطلب ہے یہ دیکھیے کہ علم و عمل اصل میں اللہ کی توفیق کے بعد اگر کسی چیز کا محتاج ہے تو وہ میری اور آپ کی ہمت ہے، میرا اور آپ کا عزم ہے، میرا اور آپ کا پختہ ارادہ ہے، میری اور آپ کی جو ہے ٹھان لینے والی عادت ہے کہ نہیں ہم کریں گے، کر کے رہیں گے. آدمی جس قدر زیادہ بلند ہمت ہوتا ہے اسی قدر زیادہ لمبی مسافتیں طے کرتا ہے، اتنی ہی اونچی منزلوں تک پہنچتا ہے، اتنی ہی زیادہ ترقی کرتا ہے. ماہ رمضان میں اس وقت جب میں آپ کے سامنے علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ کے اس جملے کو دہرا رہا ہوں تو آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ رمضان کا مہینہ آدھا ہوتے ہوتے عام طور پر ہمارے ارادے سست پڑ جاتے ہیں. ہم پر کبھی روزوں کے آثار غالب آنے لگتے ہیں، کبھی راتوں کی نیند کی کمی کا احساس ہم پر غالب آنے لگتا ہے، اور کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ نیکی کرتے کرتے ہم عبادت کے جذبے سے عادت کے جذبے کی طرف منتقل ہو جاتے ہیں. ہم یہاں پہنچتے پہنچتے ایک مرتبہ ہماری اپنی چال دھیمی ہو جاتی ہے، یہاں پہنچ کر ہم ذرا سست پڑ جاتے ہیں، یہاں پہنچ کر ہم اور آپ ذرا کمزور ہونے لگتے ہیں. یہ وقت ہے اپنی ہمت کو بلند کرنے کا، اپنی ہمت کو جوان کرنے کا. یہ وقت ہے اپنے آپ کے اندر وہ جذبہ پیدا کرنے کا کہ نہیں، منزل پہ پہنچ کر دم لیں گے، جو تھکان ہوگی منزل پہ پہنچنے کے بعد دیکھیں گے. جو بھی ہمارے اوپر اثرات مرتب ہو رہے اس کا احساس اگر کریں گے تو آخر میں پہنچ کر کریں گے. اب تو ہمیں سفر ہی سفر طے کرنا ہے، اب تو ہمیں آگے ہی آگے بڑھنا ہے. اور بلکہ اس نظر سے بھی ہم اور آپ کو اس مسئلے کو دیکھنا ہے کہ رمضان کی جو بابرکت ساعتیں مجھ کو اور آپ کو نصیب ہوئی تھیں ان میں سے آدھی ہمارے ہاتھ سے نکل گئیں. آپ میں سے ہم میں سے کون ہے جو کہہ سکے کہ بڑا بہترین رمضان میں نے گزارا ہے؟ اگر ہم دیکھ لیں جو ہم نے کیا ہے اور جو ہم کر سکتے تھے، ان دونوں کے درمیان موازنہ کر لیں، کمی کا، کوتاہی کا، کمزوری کا، خلل کا احساس ہم میں سے ہر ایک کے دل میں جاگے گا. ہونا کیا چاہیے؟ اس وقت آدھے رمضان میں ہونے والی کوتاہی پہ افسوس کرنے کے بجائے کوتاہی کا جائزہ لے کر اگلے آدھے رمضان کے لیے کمر بستہ ہو جانا چاہیے، اور زیادہ ہم اور آپ کو عزم و حوصلے کے ساتھ ایک نئی شروعات کرنے کا فیصلہ کرنا چاہیے. آپ اور میں یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ رمضان کا جو آدھا حصہ گزرا ہے وہ بھی افضل تھا، فضیلتوں والا تھا، مبارک تھا، نیک اعمال کا موسم تھا،
लेकिन आने वाला जो आधा रमजान है वो पिछले आधे से ज्यादा कीमती है, पिछले आधे से ज्यादा अहम है, पिछले आधे से ज्यादा हमारे और आपके लिए नेकियों के मौके लेकर आ रहा है, हमारे और आपके सामने नेकियों का की फुर्सत लेकर आ रहा है। अब यहां हम और आपको होना क्या चाहिए, 15 दिन के अमाल के बाद थकना नहीं चाहिए, बल्कि पहले से ज्यादा अज़्म व हौसले के साथ आगे बढ़ना चाहिए। सुभान अल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल आप देख लें। माई आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रिवायत फरमाती हैं कि इदा दखल अल अशर, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अशरे में दाखिल हो जाते, या दूसरी शत तफसीर के मुताबिक जब रमजान का आखिरी अशरा दाखिल हो जाता यानी शुरू हो जाता, शद्द मिज़रा, अल्लाह के नबी अपनी कमर कस लेते, अपनी कमर कस लेते, वह अहया लैला, अपनी रातों को जिंदा करते, वह अयक़ा अहला, अपने घर वालों को अल्लाह के नबी जगाया करते थे। आप और मैं जान रहे हैं कि अभी 4-5 दिन के अंदर ये आखिरी अशरा शुरू होने जा रहा है, अगली जुमा से पहले पहले, अगले हमारे अपनी अपनी जो मुनासिबत आ सकती है जुमा की, उससे पहले पहले रमजान का ये बाबरकत वक्त आखिरी अशरे का शुरू हो जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में यह बात देखें कि पहले ही से वो हमारी तरह नहीं थे कि जिनके अमल के बाद थकान गालिब आ जाए, जिनका अमल करते करते आदत इबादत की तरफ चली जाए, जो अमल करते करते मुतमईन हो जाए कि मैंने बहुत अमल किया, वो नहीं थे, वो अल्लाह के नबी थे। लेकिन इस सब के बावजूद जिस रफ्तार से, जिस जज्बे से, जिस कोशिश से, जिस तवज्जो से 20 रमजान तक अल्लाह के नबी लगे रहते थे, आखिरी अशरे में आपकी तवज्जो और बढ़ जाती, आपकी मेहनत और बढ़ जाती, आप और ज्यादा कमर बस्ता हो जाते। गोया यूं समझिए, रमजान के दरमियान में खड़े हम और आप उम्मतियों के लिए नबी की सीरत का यह पैगाम है कि हम भी कमर कस लें, हम भी फिर से ताजा दम हो जाए, हम भी फिर से तैयार हो जाए, हम भी फिर से आमदा हो जाए, हम भी फिर से आगे बढ़े कि अब तो मौसम वो आया है, जो कोताही हुई उसकी भी तलाफी करनी है। सुभान अल्लाह, इंसान दो किस्म के होते हैं। नेक अमल करने के बाद एक इंसान वो है जो अपने पिछले अमाल को देखकर मुतमईन हो जाता है तो अगले अमाल में सुस्ती का शिकार हो जाता है, वहीं दूसरा इंसान वो है चाहे वो कितना ही अमल किया हो उसकी नजर अपने पिछले दिनों की कमजोरी, कोताही, कमी और खलल पर होती है, वो फैसला करता है जो गया सो गया, लेकिन जो बाकी है वो जाने नहीं दूंगा, जो बाकी है उसे मैं पूरी तरीके से जीत कर रहूंगा, पूरी तरीके से उसमें कामयाब होकर रहूंगा। ये एक मोमिन का तरीका होना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस का यही पैगाम है कि जब आखिरी अशरा शुरू होता अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमर कस लिया करते थे, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था। हाजीने गिरामी, शैतान इंसान पर कई तरफ से हमला आवर होता है, कई तरफ से हमला आवर होता है, और उसमें से उसका अपना एक तरीका यह भी है कि इंसान को नेकियों के एहसास में कि मैंने बड़ी नेकियां की हैं, कर ली हैं, इसमें एहसास जगाता है, और जगाने के बाद शुक्र के रास्ते की तरफ ले जाने के बाद बजाय उसे इंसान को अगली नेकियों में कोताही की तरफ लेकर चला जाता है। शैतान बड़ा अय्यार है, बड़ा मक्कार है, यह हमेशा बुराई की तरफ, बुराई के रास्ते से नहीं आता, यह अक्सर व बेशतर बुराई की तरफ अच्छाई के दरवाजे से लेकर जाता है। आपको और मुझको अपनी नेकियों का अगर एहसास होता है तो खुशी होती है, और खुश होना भी चाहिए कि रब की तौफीक है कि हमें इतनी नेकियां करने का मौका मिला। लेकिन शैतान का कमाल देखो, उसका अपना कारनामा, उसकी अय्यारी, उसकी मक्कारी देखो कि यहीं से वो इब्तिदा करता है, लेकिन यहां से शुक्र के रास्ते की तरफ ले जाने के बजाय अगले मुआमलात में कमी और कोताही की तरफ ले जाता है। ऐसे वसवसे, ऐसे ख्यालात या इस रास्ते पर ले जाने वाला कोई भी जज्बा आपकी मेरी जिंदगी में अगर पैदा हो रहा है तो फिर हमें इस बात को याद रखना चाहिए कि नबी अलैहिस्सलाम ने जो दीन हम और आपको सिखाया है वो दीन हमेशा ये बताता है कि इन्नमल अमालु बिल खवातीम, कि अमल का असल दारो मदार तो खातिमे पर है। जिस चीज का खातिमा बिल खैर ना हो इंसान ने उस चीज को कमाया नहीं, गंवाया है। जिस चीज में आज इंसान आखिरी दम तक लगकर कामयाब ना हो
शुरू में कामयाब होकर भी हो सकता है आखिर में नाकाम हो जाए। शैतान के इन सारे हरबों से, शैतान की इन सारी चालों से, उसकी अय्यारियों से, उसकी मक्कारियों से आज़ाद होकर हम और आपको आखिरी अशरे की इबादतें करनी चाहिए। माह रमज़ान के आखिरी अशरे की जितनी इबादतें हैं वो सारी इबादतें मुझको और आपको करनी है। माह रमजान की जितनी इबादतें वो सारी इबादतें हमें करनी है। गरचे हमारे पास मस्जिद नहीं है, हमारे पास मस्जिद मयसर नहीं, लेकिन इस सब के बावजूद माह रमजान की सारी इबादतें, आखिरी अशरे की जुमला इबादतें हम और आप बड़े इत्मीनान के साथ अपने घरों पर अंजाम दे सकते हैं। वो चाहे आखिरी 10 रातों की इबादत हो, वह शबे कदर की तलाश हो, वह इस्तगफार हो, वह दुआ हो, यह सब इबादतें हम अपने घरों पर भी अंजाम दे सकते हैं। हाँ, एतिकाफ का एक मसला ऐसा है जिसके सिलसिले में लोगों को इश्काल हो सकता है। मैं तफसील में गए बिना बस मुख्तसर सी ये बात कहना चाहता हूं कि कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने यह बात बयान फरमाई है, वला तुबाशिरूहुन व अंतुम आकिफून बिल मसाजिद। अल्लाह तआला ने व अंतुम आकिफून फिल मसाजिद, अल्लाह तआला ने यह बात कही कि मस्जिद से इसका ताल्लुक है, एतिकाफ मस्जिद से जुड़ी इबादत है। इसलिए मर्द हो कि औरतें हों, राजह कौल के मुताबिक एतिकाफ सिर्फ मस्जिद में हो सकता है, और लॉकडाउन की सूरत में अगर हम और आप एतिकाफ करने के लिए मस्जिद तक नहीं आ पा रहे हैं तो फिर घरों में एतिकाफ करना दुरुस्त नहीं है। घरों में एतिकाफ का कोई मसला नहीं है। हम और आप अल्लाह से उम्मीद रखें कि हर साल एतिकाफ में बैठते थे, इस साल किसी मजबूरी की वजह से नहीं बैठ रहे, अल्लाह ताला वैसे ही अजर दे देंगे। या इस साल एतिकाफ में बैठने की हमने नीयत रखी थी लेकिन मजबूरी की वजह से नहीं बैठ रहे, अल्लाह ताला हाल को जानता है, वो अजर अता कर देगा। एतिकाफ मस्जिदों की इबादत है, मस्जिद अगर मयसर नहीं तो फिर ये इबादत भी नहीं हो सकती। ये मसला हम और आप याद रखें। हाजीने गिरामी, मैं आपके सामने तफसील में जाना नहीं चाहता, आखिरी अशरे की एक एक इबादत, और खास तौर पर हम और आप इस बात को भी याद रखें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात यह भी बयान फरमाई कि हर रात अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम से आजादी का फैसला भी करते हैं। और वहीं अल्लाह के नबी ने यह भी फरमाया, शेख अल्बानी रहमतुल्लाहि अलैह ने इस हदीस को हसन करार दिया, कहते हैं कि हर दिन एक मुसलमान की, हर मुसलमान की एक दुआ अल्लाह ताला जरूर कबूल करता है। सुभान अल्लाह, यह बात तो बहुत मशहूर है कि हर रात अल्लाह ताला जहन्नम से आजादी का फैसला करता है, लेकिन शेख अल्बानी रहमतुल्लाहि अलैह ने इस हदीस को जब हसन करार दिया है तो इस हदीस में जो बात नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमा रहे हैं वो ये कि हर दिन मोमिन की एक दुआ जरूर अल्लाह ताला कबूल करता है। इसलिए कसरत से दुआएं करें, इस्तिगफार करें, उम्मत के लिए दुआ करें। मैं जाना नहीं चाहता तफसील में, इस वक्त मिल्लत इस्लामिया हिंद के सामने और पूरे आलम इस्लाम के मुसलमानों के सामने जो मुश्किलात हैं, मसाइब हैं, परेशानियां, और खास तौर पर हिंदुस्तानी मुसलमान के सामने जिस किस्म के मुश्किलात हैं आप सभी जानते हैं, इनके वजूद, इनके तशख्खुस, इनके अपनी अगली नस्लें, इनकी अपनी दीनी पहचान, इनकी इबादत गाहें, और इनका अपना यहां इस मुल्क के अंदर एक हकदार की हैसियत से वजूद, किस सूरत हाल से दो चार है आप अच्छी तरीके से वाकिफ हैं। मांगिए अल्लाह ताला से, गिड़गिड़ाई अल्लाह तबारक व ताला के पास, जब हमारी दुआएं कबूल करने वो तैयार है, जब हर दिन ये दुआ अल्लाह ताला कबूल करने वाला है, तो क्यों ना हम ये दुआएं इन सब मसाइल के लिए करें, क्यों ना ये सब दुआएं हम अपनी आखिरत में जहन्नम से नजात और जन्नत में दाखिले के लिए करें। हर सुबह तहज्जुद के वक्त में अल्लाह तबारक व तआला आसमान दुनिया पे आकर पूछता है कोई दुआ करने वाला कि मैं दुआ कबूल करूं। और बताओ, हम और आप अगर इस वक्त अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाकर अगर अपने मसाइल का हल तलाश न कर सके तो हमसे ज्यादा बदकिस्मत कौन हो सकता है। आज़ीने गिरामी, दुआ करो, गिड़गिड़ाओ, दामन फैलाओ, दिलों का बदलने वाला अल्लाह ताला है। वो एक मुसलमान का दिल हो, किसी गैर मुस्लिम का दिल हो, काफिर का दिल हो, वो किसी मजलूम का दिल हो, किसी जालिम का दिल हो, अल्लाह ताला नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया कि इन्नल कुलूब बैन इस्बाइन मिन असाबिर रहमान, के दिल
रहमान की दो उंगलियों के दरमियान है। युकल्लिबुहा कैफा यशा, वो जैसे चाहे फेरता रहता है। क्या हम इतना नहीं कर सकते कि हम गिड़गिड़ाएं, दुआएं मांगें, अल्लाह ताला के सामने अपना दामन फैलाएं कि अल्लाह तबारक व ताला जालिमों के दिलों को बदल दे, जालिमों को अपने आप में मशगूल कर दे, अपने मसाइल में इतना उलझा दे कि वो तेरे बंदों की तरफ से गाफिल हो जाएं, और मोमिनों के हक में इस्तिगफार करें, मगफिरत तलब करें और दुआएं करें, गिड़गिड़ाएं कि अल्लाह तबारक व ताला अतुहलिकुना बिमा फअल सुफहाउ मिन्ना, हम में से नादान लोगों की गलतियों की वजह से क्या तू हमें हलाक कर देगा। अल्लाह ताला तो हमें माफ फरमा दे कि हम गुनहगार हैं, हम बहुत गए गुजरे हैं, लेकिन फिर भी तेरे बंदे हैं, तेरे सामने हम अपना दामन फैला रहे, गिड़गिड़ाई अल्लाह ताला के सामने। याद रखें, हम अपनी तदबीर में खोटे, हम तदबीर के खोटे हैं, लेकिन अल्लाह ताला की रहमत से मायूस कभी नहीं है। अल्लाह ताला की रहमत ही के साए हम जीते आए हैं। हमारी तदबीरों ने हमारा भला उतना नहीं किया जितना अल्लाह ताला की तकदीर ने किया है। हमसे जो तदबीर बन पाई वो भी करेंगे कि दुनिया दारुल असबाब है, लेकिन तदबीर से ज्यादा हम अल्लाह पे एतमाद करने वाले, अल्लाह पे तवक्कुल करने वाले और अल्लाह से लौ लगाकर अल्लाह से मांगने वाले बनकर गिड़गिड़ाए अल्लाह ताला के सामने। हाजिने गिरामी, दुआओं पे तवज्जो दें, इस्तिगफार करें, खुद के लिए, सबके लिए दुआएं मांगें, हमारे और आपकी, हमारी अगली नस्लों के और इस मुल्क के आम इंसानों के भी, जिन जो इंसान यहां फितना और फसाद नहीं चाहते, यहां रहने वालों को के लिए, सबके लिए हिदायत की, अमन अमान की दुआ करें कि अल्लाह ताला इस मुल्क के अंदर अमन अमान लाए। हाजिने गिरामी, मैं बात को आगे बढ़ाते हुए एक और मसले की तरफ भी तवज्जो दिलाना चाहूंगा। इस वक्त मुल्क के तूल और अर्ज में लॉकडाउन में हल्की सी छूट देकर लोगों को अपने अपने इलाके लौटने की एक छूट जो दी गई है, उसमें एक बहुत बड़ा मसला इस वक्त हमारे अपनी आवाम का खड़ा हुआ है, वो है मजदूर पेशा तबका। मुल्क का मजदूर पेशा तबका आज इस खतरनाक सूरत हाल से गुजर रहा है कि सैकड़ों मील बिला मुबालगा, और बसा औकात तो सुनकर यकीन ना हुआ, लेकिन खबरें तो ये भी बताते हैं, एक एक हजार किलोमीटर की मसाफत भी है तो मजदूर तबका पैदल निकल पड़ा है कि उसे अपने घर पहुंचना है। ये कौन सी इंसानियत है कि जहां इंसानों के पास तिजोरियों में दौलत रखी हो, बैंक अकाउंट्स में पैसा रखा हो, घरों के अंदर मालो दौलत रखा हो, लेकिन इंसान अपनों से मिलने के लिए सैकड़ों मील पैदल चल कर जाए। लोग हुकूमतों पे सवाल उठा रहे हैं, हुकूमत पर उससे सवाल करना एक शहरी का हक है, लेकिन हम अब इस वक्त उस पर बात नहीं करना चाहते, उस पर बात करने वाले कर रहे हैं, करें, और यकीनन ये हक बनता है हुकूमत का कि मुफ्त ऐसे मजदूरों को उनके घरों तक पहुंचाने का इंतजाम करें। कर्जा मुआफी के जो मुख्तलिफ तरीके अपनाए हैं, उससे बड़ी जिम्मेदारी तो यह है कि अपने आम शहरियों की इस मुसीबत में उनके साथ खड़ी हो। लेकिन मैं आज आपके सामने यह पैगाम देना चाहता हूं, जो आपके शहर से, आपके बस्ती से गुजरने वाले ये जो लोग हैं, आपको पता भी है उनके साथ तोशे में खाने के लिए खाना नहीं है, उनकी जेब में पैसा भी नहीं कि रास्ते चलते हुए कुछ खरीद कर खा लें। आज उनकी यह सूरत हाल है कि वो अपनों के दरमियान अपने घर पहुंचना चाहते हैं, वो निकल पड़े हैं, पहुंचेंगे कि नहीं पहुंचेंगे इसका भी अंदाजा नहीं है। बहुत सारे तो ऐसी खबरें आई, कम आई, अल्लाह करे कि ना आए, लेकिन कम आई, ऐसी भी कुछ खबरें आए कि कुछ फैमिलियां, एक आध फैमिली ऐसी भी नजर आई, घर निकले, मंजिल पर पहुंचने से पहले ज्यादा सफर खत्म हो गया, कुछ नहीं, छोटा बच्चा है, बच्ची है, उनकी अपनी जिंदगी, उनकी अपनी जिंदगी उन पर भारी होती महसूस हुई तो दरख्त से फांसी लगाकर उन्होंने खुदकुशी कर ली। ये कैसी इंसानियत है जिसमें, जिसका मुजाहरा हम और आप कर रहे हैं। मेरे भाइयों, बिलखसूस मैं अपने भाइयों और बहनों से ये गुजारिश करना चाहूंगा, खुशी की बात है कि नफरत भरे इस माहौल में बगैर किसी फर्क के इंसानियत की खिदमत आपने की, आपने लोगों को खिलाया पिलाया है, बहुत अच्छा किया है। लेकिन आज आपको बताना चाहता हूं, मुआशरे के हमेशा के गरीब, मुआशरे में आपके अपने रिश्तेदार, मुआशरे में जो वक्ती तौर पर जो बेरोजगार हुए, उनकी आपने जितनी खिदमत की है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन उसके साथ साथ आज ये मसला बहुत बड़ा मसला है कि जो मजदूर आपके इलाके में मजदूरी के लिए आए हुए थे, आज कामकाज ना होने की वजह से बैठे हैं, उनके साथ हमदर्दी कीजिए, उनसे जरा मुलाकात कीजिए। सोशल डिस्टेंस का मतलब कट जाना नहीं,
फासिले बनाकर सही, लेकिन मिलिए उनको, तसल्ली दीजिए, उनको सहारा दीजिए। और अल्लाह ने जो खजाने दिए, जो दौलत दी है, उनके दरवाजे खोलिए। ये खजाना जमा करने का वक्त नहीं, ये खर्च करके अल्लाह के पास अपना खजाना बनाने का वक्त है। खिलाइए पिलाइए, और जहां आपकी बस्ती से, आपके इलाकों से जो मजदूर गुजर रहे हैं, पैदल गुजर रहे हैं, उनके लिए आप खाना खिलाइए। लोग लंगर लगाते थे, लोग त्योहारों पे लोगों को खाना खिलाया करते थे, लोग मजारों आस्थानों पे लोगों को खिलाने का एहतमाम करते थे, क्या कुछ नहीं करते थे। आज ये देखकर हैरत होती है कि इंसानियत पैदल सड़कों पे नजर आती है, लेकिन इन इंसानों के लिए इंसानों की इंसानियत मर गई है। आज इन इंसानों का संभालिए कि आज ये इंसानी अलमिया है। मुल्क के ये आवाम, ये मजदूर कल तक हमारा सहारा थे। इनकी मजदूरी से हमारी इमारतें तामीर होती थी, इनकी मजदूरी से हमारे मसाइल हल होते थे। आज ये क्या बात है कि एक मुसीबत आ गई तो हम इतने मतलबी हो गए कि हमने उनको भुला दिया, नजरअंदाज कर दिया। अफसोस होता है ऐसे बिल्डरों पर, ऐसे लोगों पर भी, जिनमें से बाज के बारे में सुनकर अफसोस हुआ कि अपनी मातहती में रहने वाले मजदूरों से कह दिया कि अब हम तुम्हारा कुछ नहीं कर सकते। जरूरी नहीं कि आप अपने माल में से खिलाएं, अगर आपके पास नहीं है, कोशिश कीजिए कि लोगों के साथ मिलजुल कर उनको खिलाइए, लेकिन खिलाइए। इंसानियत को इस कदर ज्यादा बेसहारा न छोड़िए। याद रखें, यही मजदूर हैं जिन्होंने आज तक आपकी बड़ी खिदमत की है, और आज दो में से एक काम अगर हमने नहीं किया, एक तो ये कि यहां रहते हुए हम उनका इतना सहारा बने, इतना संभालें, उनके मुआविन और मददगार बने कि वो मुतमईन हो कि इस मुश्किल सूरत हाल में भी, चाहे वो मुद्दत दराज हो, वो सब्र करके यहां रह सकें, इतनी हिम्मत और हौसला हम दे सकें, तो ये सबसे बेहतर सूरत हाल है। या दूसरी सूरत हाल यह है कि हम इस बात की कोशिश करें, चाहे मुकामी इंतजामिया, मुकामी MLAs, मुकामी MPs या मुकामी सियासतदान, पार्टियों से बात करके इन लोगों को मुफ्त में अपनी अपनी मंजिलों तक पहुंचाने का बंदोबस्त करने की कोशिश करें। आप बताएं, जिस मुल्क के अंदर सियासी जलसों में हाजिरी के लिए लोगों को मुफ्त शराब देकर, पैसा देकर लोगों को रैलियों में शरीक होने के लिए लाया जा सकता है, क्या इस मुल्क के अंदर एक आदमी को अपनों के पास पहुंचने के लिए पैसा नहीं खर्च किया जा सकता? यह होना चाहिए मुकामी तौर पर, अगर लोग कोशिश करें, NGOs अगर इस मुद्दे को अपने हाथ में लें कि हम सिर्फ खिलाने पिलाने ही का नहीं, मजदूर को उसके ठिकाने तक पहुंचाने का भी बेड़ा उठाएंगे, तो NGOs बहुत अच्छा किरदार अदा कर सकती हैं। लेकिन अगर वो भी ना हो तो कम्युनिटी लेवल पर भी आप लोग कोशिश कर सकते हैं कि दो चार बसों का इंतजाम कर दें। क्या होगा, डीजल का इंतजाम करना पड़ेगा और उसके साथ कुछ दूसरे अखराजात का इंतजाम। आप कहें हम कर देंगे, लेकिन मुफ्त में ही सही, लेकिन मजदूर को उसकी मुकाम पर पहुंचाने की कोशिश करें। बड़े अफसोस की बात है, वो जो रोज कमाने खाने वाला मजदूर है, तीन तीन चार चार हजार रुपया देकर आज अपने घर जाने पे मजबूर है, लेकिन वो जा रहा है इसलिए कि उसकी उसको अपने सामने जो खतरा भूख और प्यास की शक्ल में, फकर फाके की शक्ल में, और बल्कि मुस्तकबिल की तारीख होने की शक्ल में नजर आ रहा है, उससे घबरा कर जिसके महीने की तनख्वाह बसा औकात चंद हजार रुपये हो सकती है, वो तीन तीन चार चार हजार रुपये का टिकट लेकर वो अपनी जगह पे पहुंचने की कोशिश कर रहा है। हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि या तो उनका एतमाद बहाल करके जहां है वहां उनको संभाल कर रखें, या अगर ये नहीं कर सकते हैं तो फिर महफूज तरीके से उन्हें पहुंचाने का इंतजाम करें। सिर्फ खिलाना पिलाना ही नहीं, आदमी की जरूरत जैसी होती है वैसे उसके काम आना, ये इस्लाम मुझको और आपको सिखाता है। हम और आप इस बात की तरफ भी तवज्जो दें। याद रखिए, ये वो औकात हैं जहां आप इन इंसानों के दिल जीत सकते हैं। लोगों ने इनके दिमागों पर कब्जा किया है, मीडिया के जरिए, झूठी खबरों के जरिए, प्रोपेगेंडा के जरिए, मुख्तलिफ जराए से लोगों ने इनके दिमागों पर कब्जा किया है। ये मुश्किल हालात आपके सामने लाकर अल्लाह ताला ने आपको मौका दिया है कि आप इनके दिलों पे कब्जा करें। और जब दिलो दिमाग की जंग होती है ना, तो अक्सर व बेशतर दिमाग को हारना ही पड़ता है, दिल ही अक्सर जीतता है। मौका है लोगों के दिलों को जीतो कि आपकी ये जीत आपके मुस्तकबिल के हालात पे असरअंदाज हो सकती है। अल्लाह ताला ने फरमाया, इदफा बिल्लती ही या अहसन फइदल्लज़ी बैनक व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलीयुन हमीम। आप बुराई का बदला अच्छाई से दीजिए, तो वो जो आपका
खुला दुश्मन है, कल बड़ा गर्म जोश दोस्त बन जाएगा। हाजीने गिरामी, इस मसले की तरफ भी तवज्जो दिलाते हुए मैं फिर से अपनी बात दोहराना चाहूंगा, जो गुजर गया वो जैसे भी गुजरा अल्लाह के करम से गुजर गया, लेकिन जो बाकी है इसमें अमल करो, खूब अमल करो, इतना अमल करो कि शैतान शर्मिंदा हो जाए, नफ्स हार जाए, ईमान जीत जाए, मेरी और आपकी जन्नत मेरे और आपके हक में लिख दी जाए और जहन्नम से आजादी का परवाना अल्लाह ताला मुझे और आप सबको नसीब फरमाए। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला सबसे पहले तो हमारी और आपके दीनों ईमान की हिफाजत फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला इस वबा का खातिमा फरमाए और इस वबा से जो नुकसानात जो मसाइल पैदा हो रहे हैं अल्लाह ताला उन मसाइल के हल के लिए गैब से असबाब मुहैया फरमाए, बेरोजगारों को अल्लाह ताला रोजगार अता फरमाए, भूखों को अल्लाह ताला खिलाए पिलाए, जरूरतमंदों की जरूरतों को पूरा फरमाए। और ये जो आजमाइश पूरी दुनिया पर आई है, ये जो मुसीबत आई है, ये जो वबा आम हुई है, अल्लाह ताला जल्द से जल्द उसका खातिमा फरमाए और जब तक यह है हम सब की हिफाजत फरमाए और हम में से जो लोग इससे मुतासिर होकर इंतकाल कर गए या बीमार होकर तकलीफों को झेले या झेल रहे अल्लाह ताला उन सबको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए और उनके अजर में अल्लाह ताला इजाफा फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला मुझको और आपको हर हाल में उसकी बंदगी करने वाला मुसलमान बनाए, जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।